الذي لا يطيق له فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم وبلغنا رسول الله النبي الكريم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ مرتبہ شکر کہ جس کی توفیق سے درس قرآن کی ان بابرکت گھڑیوں میں ہم سب حاضر ہیں. دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے. آپ نے گزشتہ درس میں رمضان شریف کی فیوز و برکات اور اس کی حکمت کے بارے میں تعلیم حاصل کی. آج کی آیت نمبر 184 اور 85 میں بڑی اہم باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدت من ایام اخر، کہ تم میں سے اگر کوئی شخص بیمار ہونے کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکے یا اس کو کسی سفر پہ جانا پڑے، تو شریعت محمدی نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے. لیکن یہاں پہ یہ بات ذہن میں رہے کہ مریض سے مراد ایسا مریض ہوگا کہ جس کو ماہر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو تمہاری جان کو خطرہ ہے. یہ نہیں ہے کہ بھائی سر میں درد ہے تو روزہ چھوڑ دیا، نزلہ زکام لگا ہوا ہے تو روزہ چھوڑ دیا، کوئی ہلکی پھلکی بیماری ہے تو روزہ چھوڑ دیا. نہیں، یہاں مریض سے مراد وہ مریض ہے جس کو ماہر ڈاکٹر کہہ دے. پھر جس طرح اللہ رکھ دے کوئی کڈنی کا مریض ہوتا ہے، بار بار اس کو پیاس لگتی ہے، شوگر کا مریض ہوتا ہے، یا اس طرح کی کئی بیماریاں کہ جس میں وہ مریض اگر وقت پہ میڈیسن نہ لے یا اپنی غذا خوراک کو جو ہے وہ کنٹینیو نہ کرے تو اس کے لیے خطرات بڑھ سکتے ہیں. تو ایسے مریض کے لیے یہ اجازت ہے کہ وہ روزہ جو ہے اس وقت چھوڑ دے، اور جب اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے تو وہ اس روزے کی قضا کرے. اسی طرح مسافر ہے، وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے اور جب سفر سے واپس آ جائے تو اس روزے کی قضا کرے. اسی طرح فرمایا وَأَلَلَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةً، اور جو فدیہ دینے کی طاقت رکھتے ہیں وہ اگر فدیہ ادا کر دیں تو ان کی طرف سے یہ بھی قابل قبول ہوگا. اور یہ اس کے لیے ہے کہ جو روزہ قضا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، یعنی ایسا مریض بن گیا ہے کہ واپس صحت کی طرف آنا ممکن نہیں ہے، بلکہ مرض جو ہے اس کا بڑھتا جا رہا ہے. اگر اس کو صحت کی امید نہیں ہے تو پھر شریعت نے اجازت دی ہے کہ وہ فدیہ ادا کرے. تو ایک روزے کا جو فدیہ ہے وہ 2.25 کلو ہے، اور کیا ہے؟ طعام و مسکین، یعنی مسکین کا کھانا، یعنی صبح و شام کا جو مسکین کا کھانا ہے وہ فدیہ ہے روزے کا. اور یہاں پہ یہ ذہن میں رہے، اگر کوئی اس قدر شدید مریض یا کوئی عمر کی وجہ سے بوڑھا شخص وہ روزہ نہیں رکھ سکتا اور وہ اپنی جگہ پہ کسی کو روزہ رکھواتا ہے تو یہ بھی فدیہ شمار ہوگا. یہ بھی کیا ہوگا؟ فدیہ شمار ہوگا. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے محلے میں مسکین تلاش کرتا پھرے. یہاں پہ یہ نہیں ہے، طعام و مسکین کا مطلب مسکین کو کھانا نہیں ہے، بلکہ مسکین کا کھانا وہ کسی بھی بندے کو کھلا سکتا ہے، اس کے روزے کا فدیہ ادا ہو جائے گا.
अच्छा एक होता है कफारा, रोजे का कफारा। रोजे का कफारा ये है कि कोई बंदा जानबूझ के रोजा तोड़ दे, उसका कफारा होता है कि एक रोजा तोड़ने का कफारा या तो 60 रोजों की कजा के साथ पूरा होगा, या जो है वो 60 बंदों को खाना खिलाएगा तो उसका जो है वो कफारा पूरा होगा, और ये वाजिब होगा। क्या होगा? वाजिब होगा। अच्छा यहाँ पे एक अहम बात ये ध्यान रखें, फिदिये का माना है बदला, और इसी तरह इस्लाम में जो है फिदिया, कफारा, नजर, मन्नत, ये जितनी चीजें हैं ना, इस्लाम की इसमें हिकमत ये है कि जिन लोगों को अल्लाह ताला ने साहिब सरवत बनाया है, साहिब दौलत बनाया है, इस्लाम की हिकमत ये है कि किसी न किसी माली मामले से माशरे के गरीब लोगों की मदद होती रहे, ताकि वो भी जो है सोसाइटी में रहते हुए, माशरे में रहते हुए अपने आप को जो है उनके बराबर जो है वो खड़ा कर सके जिनको अल्लाह ताला ने ज्यादा माल से नवाजा होगा। ये हिकमत है। आप ज़कात ले लें, फितराना ले लें, नफली सदका ले लें, फितिया कफारा वगैरह, वरना बज़ाहिर इनकी कोई समझ नहीं आती कि भाई छोड़ा रोजा है और बदला खाने की सूरत में हो रहा है, छोड़ी नमाज है और बदला वो गंदम चने की सूरत में हो रहा है। तो इसमें जो लॉजिक है बैग पे वो ये है कि इस्लाम ये पसंद करता है कि दौलत किसी शक्ल में एक बंदे के पास पड़ी न रहे, बल्कि इस्लाम इस चीज को पसंद करता है कि उसके पास दौलत है तो वो सर्कुलेट होती रहे, और जब वो दौलत सर्कुलेशन में रहती है, वो सर्कुलेट होती रहती है, तो फिर उससे मजदूरियां बढ़ती हैं, रोजगार बढ़ते हैं, और फिर इस तरह गरीब लोगों का जो है रोजगार चलता है, और वो अपने आप को माशरे में एक जीता जागता फर्द समझना शुरू कर देते हैं। और जब साहिब सरवत लोग वो अपनी दौलत को एक जगह पे फिक्स कर लेते हैं, स्टॉक कर लेते हैं, उसको जो है मार्केट में नहीं आने देते, तो इस तरह फिर गुर्बत जो है वो बढ़ती है। ये हमारे यहाँ जो माशी हालात की तंगदस्ती है, और आज इस दौर में जो खास तौर पर है, उसकी एक वजह ये है कि जो आलमी हालात हैं, मुल्की हालात हैं, उसकी वजह से जो साहिब दौलत अफराद हैं वो मार्केट में अपना पैसा ला ही रहे, सारे काम जो है वो ठप पड़े हैं एक हिसाब से, और अल्लाह ना करे इसको अगर कवर ना किया तो आने वाली कोई सूरत हाल को बेहतर नजर नहीं आ रही। तो इसके लिए खसूसी तौर पर दुआ किया करें कि अल्लाह ताला बाकी मामलों के साथ साथ हमारे मुल्क पाकिस्तान के माशी हालात जो है वो बेहतर फरमाए। अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान का कर्जा उतारने का कोई ना कोई गैरबाना बंदोबस्त फरमाए, तब जाके हमारी ये जो कौम है वो कोई अपने पैरों पर खड़ी होने वाली बनेगी। वरना आप अंदाजा करेंगे अभी हमारा वो बच्चा के जो इस दुनिया में आया नहीं है वो भी 3 लाख का मकरूज है, ये बच्चा बच्चा जो है वो 3 लाख का मकरूज पड़ा है। इसलिए हम आलमी सतह पर बड़े दबाव में हैं, और जिसकी वजह से नुकसान पे नुकसान होते चले जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने बहरहाल इन तमाम तर सूरतों के बावजूद माशरे के गुरबा के लिए, मसाकीन के लिए, यतीमों के लिए, मुस्ताकीन के लिए, मुसाफिरों के लिए ये वाजिबात, कफारे, सदकात, ज़कात वगैरह का हुक्म दिया है, ताकि वो लोग तुम्हारे साथ चलने वाले बने। और फरमाया फरमान तत्वा खैरन फहुवा खैरुल्लह, और जो बंदा मिस्कीन के खाने से ज्यादा रोजे का फितिया दे देता है तो ये उसके लिए बेहतर है। मैं मिसाल के तौर पर सुबह शाम का खाना 200 का बनता है, तो अगर कोई बंदा एक रोजे का फितिया 300 दे देता है, 400 दे देता है, 500 दे देता है, इस्लाम की हिकमत यह है कि आपने उस जरूरतमंद की जरूरत को पूरा करना है, वो किसी भी शक्ल में हो जाए, वो जितना बढ़ाते चले जाएंगे अल्लाह तुम्हारे लिए उतना जो है फितियों को कबूल भी करेगा और ज्यादा बरकत वाला भी बनाएगा। और यहाँ पे एक मसला और मेरे जहन में आ रहा है, फिर मिस ना हो जाए कहीं, जब भी किसी मुस्तहिक को अपना माल खर्च करने के लिए दिया करें ना, उसकी जरूरत के मुताबिक दिया करें। ये कोशिश करें कि आप इस चीज की छानबीन किया करें कि उसको किस चीज की जरूरत है। हमारे यहाँ पता क्या होता है, हमारे यहाँ ये होता है कि हम जरूरतमंद की जरूरत को नहीं देखते, हम अपनी
अपनी चॉइस और अपनी ख्वाहिश को आगे रखते हैं। यदि एक बंदा गरीब है, उसको जरूरत है कि उसने मेडिसिन लेनी है, ते असी जना पाटे दा थोड़ा मोड़े ते चुके ते उदे घर आ गया, पर उसकी जरूरत तो पूरी नहीं हुई, उसके पास तो दवाई लेने के पैसे नहीं, आटा पड़ा है उसके घर में, हम उसको आटा दे रहे हैं, ठीक, उसके पास जो है बिजली का बिल देने के पैसे नहीं है, असी जना राशन पैकेट बना के ते वो जना अमदाद करने वास्ते चले। इस्लाम ने ये बात खास तौर पर है कि जरूरतमंद की जरूरत को अगर आपका फिदिया रहता है और आपको पता है कि यार एक जरूरतमंद आदमी है, उसके पास दवाई के पैसे नहीं, आप दवाई की मद में दे दें, फिदिया अदा हो जाएगा। आपका कोई फिदिया रहता है, कफारा रहता है, कोई जरूरतमंद है, उसके पास कोई बिल की अदायगी का मामला है, आप उसकी मद में दे दें, फिदिया अदा हो जाएगा। जरूरी नहीं है कि उसको गंदम ही देनी है, उसको जो है आटा ही देना है, नहीं, जिससे उसकी जरूरत पूरी हो रही है। और फरमाया और अगर तुम रोजा रखते हो तो ये भी तुम्हारे लिए बेहतर है, अगर तुम इस बात को जान जाओ कि अल्लाह ने रोजे में क्या बरकत रखी है। उसके बाद फरमाया शाह रमजान जो है वो महीना है कि जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान पाक को नाजिल फरमाया, यानी रमजान की बाकी बरकतों के साथ साथ एक इसको ये बरकत हासिल है कि अल्लाह ने इसी बाबरकत महीने में कुरान पाक को नाजिल फरमाया। पहले कुरान पाक लोहे महफूज पे था, फिर रमजान शरीफ से इसका आगाज हुआ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पे उतरना शुरू हुआ, तो फिर जो है 23 साल के अरसे में जो है अल्लाह ताला ने इस कुरान पाक को हुजूर के सीने पे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है बुलाते रहे और हुजूर का सीना मुनव्वर करते रहे। फरमाया ऐसी किताब है कि हुदन लिन्नास, लोगों के लिए हिदायत है, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सब इंसानों के लिए, जो इंसान इससे हिदायत लेना चाहे अल्लाह ताला ने इस किताब को उसके लिए हिदायत बना दिया है। अगर गैर मुस्लिम इसको पढ़ता है अल्लाह उसको ईमान की दौलत अता करता है, अगर मुसलमान पढ़ता है अल्लाह उसके ईमान को और बढ़ा देता है, और अगर कोई आशिक और आरिफ पढ़ता है तो अल्लाह ताला कायनात के छुपे पर्दे हटाकर उसको अपनी मार्फत का नूर अता फरमाता है। ये पढ़ने वाले पे डिपेंड करता है कि वो किस नजर से पढ़ते हैं। हुजूर फरमाते हैं कि कुल हर्फ मिन अल कुरान जाहिर व बातिन व फी कुल बातिन सबाब अक्तरिन, हुजूर फरमाते हैं कि कुरान का एक जाहिरी माना है और एक इसका छुपा हुआ माना है, पर वो जो छुपा हुआ माना है उसके अंदर अल्लाह ने और 7-7 माने छुपा के रखे हैं। वो पढ़ने वाला जितनी गहरी नजर से पढ़ेगा अल्लाह ताला कुरान के राज उतने जो है उसके सामने अयान करता चला जाएगा। इसलिए हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 तरह के इल्म सीखे, एक इल्म वो जो मैंने तुम्हें बता दिया और एक इल्म वो है जो अभी मेरे सीने में है, अगर मैं बता दूं तो तुम अपने आप को मार के रखो। ऐसा है वो जलाल वाला, मारफत वाला, इश्क वाला। और फरमाया फमन शाहिद मिनकुम मुशर्रफ फलयसुम, जो तुम में से रमजान में हाजिर हो वो रोजा रखे, जो भी रमजान में हाजिर होगा मौजूद होगा उस पे रोजा फर्ज होगा और उसके लिए जरूरी है कि वो रोजे का एहतमाम करे। और यहाँ पर एक वजाहत कर दूं, हमारे यहाँ माशाल्लाह लाखों की तादाद में लोग अरब ममालिक में रहते हैं, यूरोप कंट्रीज में रहते हैं, वक्त के एतबार से कभी कभी ऐसा होता है कि एक बंदा यहाँ से जाता है कि इधर अभी रमजान शुरू नहीं हुआ, सऊदी अरब पहुंचा है वहां पे रमजान शुरू हो गया, तो अब वो रमजान भी वहां मौजूद है, उस पर उस रियासत के मुताबिक और वक्त के मुताबिक उस पर रोजा शुरू हो जाएगा। और इसी तरह अगर वो वहां से ईद पढ़ के आया और यहाँ पे अभी रमजान था, यहाँ पे अभी रमजान था, तो फिर यहाँ रमजान उस पर लागू होगा कि ये फमन शाहिद मिनकुम मुशर्रफ, कि तुम में से जो रमजान में हाजिर हो वो जो है अपने आप को रोजे में रखे, तो उसके लिए जो है रोजा फर्ज होगा। वमन कान मरीदन हो अला सफर फरदतु मिन अय्यामि अखर, जो तुम में से मरीज हो वो दूसरे दिनों में उसकी कजा कर ले। यूरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला यूरीदु बिकुमुल उस्रा।
कैसी कमाल की आयत है, फरमाया अल्लाह ताला तुम्हारे साथ आसानी चाहता है, वो तुम्हें मुश्किल में डालना पसंद नहीं करता। ये इस्लाम का मिजाज देखे, इस्लाम का मिजाज देखे। हमारे यहाँ पता क्या बीमारी है, कई मैंने ऐसे मौलवी साहबानों को देखा है, वो कोई ना कोई मुश्किल से मुश्किल बात निकाल कर मतलब आवाम में ऐसे खामखा हुआ बना के, मतलब जब तक किसी की कब्र से कोई सांप बिच्छू ना निकाल ले उस वक्त तक उनकी तबलीग खत्म नहीं होती। ठीक है, तो इस्लाम आसान है। लोगों को जो है ये पता है कि यार हमारा इस्लाम मुश्किल नहीं है, ये कोई हवा नहीं है, इससे दूर ना हो बल्कि इसको आसान करके बयान करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, हजरत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सहाबी को तबलीग के लिए भेजते ना, आप उसको ये हुक्म दे के भेजते, आप फरमाते बशिरु वला तुनसिरु यस्सिरु वला तुसिरु, फरमाया तबलीग करने जा रहे हो लोगों को खुशी वाली बातें बताया करो, लोगों को डराया ना करो, और लोगों को आसानी वाली बातें बताया करो, मुश्किल वाली ना बताया करो, मुश्किल वाली ना बताया। और इधर फतवे घड़ी पाई थे उधर से फतवा, शलवार थले थे उधर से फतवा, उठे थे उधर से फतवा, हर बात पे मतलब कोई ना कोई मुश्किल निकाल के वो सस्पेंस डाला जाता है। तो ये इस्लाम के इस मिजाज के खिलाफ है। देखिए इस्लाम की आसानी देखिए, आप सेहतमंद है खड़े होकर नमाज पढ़ना फर्ज, अल्लाह ना करे आपको कोई मसला है, इस्लाम आसानी पैदा करते बैठ के पढ़ लें। आप रुकू सजूद नहीं कर सकते, इस्लाम इजाजत देता है कि आप इशारे से पढ़ लें, बैठ के भी नहीं पढ़ सकते, इस्लाम इजाजत देता है लेट के पढ़ लें, क्या करें लेट के पढ़ लें। आप जनाब सफर कर रहे हैं गाड़ी पे है, गाड़ी नहीं रुक रही, आप गाड़ी में बैठ के नियत करके नमाज पढ़ लें, आपका फर्ज अदा हो जाएगा। ठीक है, या आप बीमार है, इस्लाम जो है वो आपको रोजे में कितनी जो है नरमी है, क्योंकि आप मुसाफिर हो गए रोजा ना रखें, मरीज बन गए रोजा ना रखें, बाद में उसकी कजा कर ले। यानी जो भी मामला आप इस्लाम का देखेंगे उसमें अल्हम्दुलिल्लाह ताला अल्लाह ने इतनी आसानियां रखी हैं और इतनी मुसलमानों के लिए बेहतरियां रखी हैं कि वो हमारे वहम और गुमान से भी बढ़कर। तो इस्लाम को जो है आसान मजहब और दीन के तौर पर बच्चों के खास तौर पर पेश किया करें, और जब बच्चों में बैठकर बात किया करें उनको डरा धमका के इस्लाम की तरफ नहीं बल्कि आसानी वाली बात है, बेटा देखिए हमारा इतना प्यारा दीन है, हम एक मरतबा नमाज पढ़ते हैं अल्लाह 27 दर्जे बढ़ा देता है, हम फिर मस्जिद में जाते हैं हम अल्लाह के मेहमान बन जाते हैं, हम मस्जिद में जाते हैं अल्लाह अपनी रहमत अता फरमाता है, हम ये आयत पढ़ते हैं, ये कुरान पढ़ते हैं, ये वजीफा करते हैं, अल्लाह इसके बदले में ये चीज अता फरमाता है। तो कभी भी आजकल के बच्चों में तो बिलखसूस इस्लाम को जो है मुश्किल बना के नहीं बल्कि जितना हो सकता है उनके लिए आसानी वाला तरीका, आसानी वाला नरमी वाला तरीका अपनाकर उनको जो है इस्लाम की तरफ लाए। बस हमारे बुजुर्ग जरा वो नमाज के मामले में इस कदर शदीद होते हैं कि वो बच्चों को नमाज के लिए मार मार के बाही बना देते हैं। ठीक है, उनकी तरबियत करें, तालीम दें, लेकिन जबर के साथ नहीं, मार पिटाई के साथ नहीं, इस अंदाज में दें कि वो जो है इस्लाम की तरफ आ जाए। और देखिए ना, आपको याद होगा कि हजरत इमाम हसन हुसैन के सामने एक बुजुर्ग ने वुज़ू गलत कर लिया, तो कितना कमाल का अंदाज है कि वो उन्होंने बुलाया बाबा जी हमारा जरा वुज़ू चेक करना कि हम वुज़ू ठीक करते हैं कि नहीं करते। वो बाबा जी ने देखे सहाबी रसूल थे वो भी, उन्होंने जब इमाम हसन हुसैन को वुज़ू करते देखा तो खुद ही अपना वुज़ू ठीक कर लिया, कहते हैं बेटा तुम्हारा वुज़ू ठीक है मेरा गलत था। ठीक है, इन्हीं अंदाज देखे, तो इस अंदाज में जो है वो जब आप बच्चों को या किसी के साथ भी बैठते हैं उसको इस्लाम के बारे में बताएंगे, ये सवाब भी होगा अजर भी होगा, और ये कोई मामूली नेकी नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को फरमाया था, ऐ अली अगर तेरे बताने से अगर कोई हिदायत के रास्ते पे चल जाए तो ये तेरे लिए पूरी दुनिया की बादशाही से बेहतर, दुनिया की बादशाही से बेहतर। ठीक है, और जब हम लोगों में बातें इस तरह करेंगे और ना मैं यहाँ मैं उतर नहीं जाना नमाज पढ़ो तो चौधरी बढ़े रहे, और ना मैं यहाँ उतर रोज लड़ाई होगी, और ना मैं यहाँ हर बंदे दिन आएगा, तो फिर ये हम
एक दूसरे से नहीं, हम तो उनको दीन से दूर कर रहे, हम तो उनको मस्जिद से दूर कर रहे। तो मस्जिद मिला यार, कोई बात नहीं, बातें चलती रहती है, इख्तलाफ होते रहते हैं, अपनी जगह अल्लाह के घर में और नमाज तो अल्लाह के लिए पढ़नी। तो उनको इस्लाम की तरफ नरमी वाले रास्ते से, और फरमाए वाले तुकमिलु लिद्दा, और तुम में से जिसके रोजे रह जाए वो जो है फिर बाद में उतने दिनों की कजा करके पूरा करे, वाले तुकमिलुल्लाहुम, और फिर तुम तकबीर पढ़ो इस बात पर कि अल्लाह ने तुम्हें हिदायत अता फरमाई, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। ये ईद की नमाज की तकबीर के बारे में है कि जब तुम रोजे मुकम्मल कर लो फिर जो है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर का तुम जो है तराना बुलंद करो, और ये अल्लाह की तरफ से शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने तुम्हें ये हिदायत अता फरमाई है, और जिसको अल्लाह ताला ने तौफीक अता फरमा देता है अल्लाह ताला फिर उस पर अपनी करम नवाजी भी करता है, अल्लाह उसके लिए मेज़बानी भी करता है, अल्लाह रहमत भी नाज़िल करता है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको बहसियत मुसलमान दीन इस्लाम की सही तालीमात को समझने, अपने ऊपर लागू करने और लोगों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الطاهرين بدوام الملك لا رب شرعي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والدنيا والآخرة يا لطيف الأرحام برحمتك أرجو الحاضرين في مجلسي تيري لائق كتاب قرآن مجيد فرقان حميد سے تیری باتوں کی تعلیم سنی سنی گئی یا اللہ اسے قبول و منظور فرما، یا اللہ ان بابرکت گھڑیوں کے صدقے تمام حاضرین کی دلی جائز نیک تمامیوں کو قبول و منظور فرما، یا باری تعالیٰ آج محمد صاحب صاحب کی طرف سے ان نمازیوں کی ضیافت کے لیے یہ اہتمام کیا گیا یا اللہ قبول و منظور فرما، یا اللہ درس قرآن کی برکت سے اس تعام کی برکت سے حاجی صاحب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما، یا باری تعالیٰ اپنے غیب کے خزانوں سے ان کی نصرت فرما مدد فرما، اور جو ہمارے مسلمان گھروں میں ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں یا اللہ سب کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم۔